मैं खुद चल कर आया हूँ सर पर कफन बांधकर तू एक बाप की औलाद है कानून को कभी अपने हाथ में नहीं लेता और वैसे भी मैं इसे यहाँ नहीं मारने वाला ये मेरा इलाका है। मार खाने के बाद ये मुझे बदनाम करता है कि मैं अपने मोहल्ले में बुला के पीट डाला नहीं इसे तो मैं इसके घर में ही जाके Vikrant.